नमस्कार, स्वागत है आपका एनटीवी बिहार में। बिहार में लगातार बाढ़ का कहर जारी है। बिहार की कई नदियां अपना रौद्र रूप धारण कर रही है और लगातार हो रही बारिश तो लोगों का जीना हराम कर रही है। दरभंगा शहर का भी पानी से हाल बेहाल है। यहाँ प्रतिदिन कहीं न कहीं बांध टूटने की खबर आती रहती है। सड़क से लेकर खेत खलिहान में भी पानी, हर जगह पानी ही पानी दिख रहा है, जिससे जनता को भी काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं जिला प्रशासन की ओर से भी बाढ़ पीड़ितों के बीच कम्युनिटी किचन चलाया जा रहा है और प्लॉटिंग सीट्स के साथ साथ हर संभव मदद की जा रही है। आप ये तस्वीरें दरभंगा समस्तीपुर मार्ग के देख रहे हैं, जहां पिछले कुछ दिनों से बाढ़ का कहर बरस रहा है। यहाँ बाढ़ का पानी अब रोड पर चढ़ गया और इससे इलाकों में भी पानी आ गया है। यह तस्वीरें शोभन एकमी के पास जो चौराहा है वहीं की है और यह मार्ग समस्तीपुर की ओर भी जाती है और उसी जगह पर पानी जमा है। यह पानी 3 से 3.5 फीट जमे होने की बात कही जा रही है और समस्तीपुर की ओर जाने पर यह पानी और बढ़ जाता है। इस कारण दरभंगा समस्तीपुर यातायात भी ठप हो गया है। इस रास्ते से लोग अपने रिक्शा पर छोटे वाहन या मोटरसाइकिल को लेकर जाते हैं, जिससे काफी खतरा का भी डर है। फिलहाल इस मार्ग पर बड़े वाहनों को ले जाना मना है। दरभंगा समस्तीपुर वासी यही उम्मीद कर रहे हैं इस कोरोना महामारी में इस बाढ़ से जल्द राहत मिले। दरभंगा जिले की हर छोटी सी बड़ी खबर पाने के लिए हमारे वीडियो को करें शेयर और हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब।